अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है कि ठीक होंगे। जी, आज सुबह सुबह मदीना में बारिश हुई है। देखिए माशाअल्लाह, ये आज रात से 10 रही है। अभी बादल हैं, हो सकता है कि दोबारा भी बस हो जाए बारिश। तो यहाँ से आपको कुछ दिखाऊंगा। ये देखिए, ये देखिए, नीचे सारा शहर है, ये मदीने का। फिर ये ऊपर भी शहर है, ये पहाड़ है।